आज खोलना पड़ा ट्रैक्टर का टायर। तो हेलो दोस्तों, मैं हरीश। आज है संडे, स्कूल की छुट्टी होने के कारण मैं चला गया बाल कटवाने। बाल काट ही रहे थे कि इतने में ये बाबा जी आ गए। फिर ये पता नहीं बाबा से क्या पूछ रहा था। चलो छोड़ो, आप ये बताओ कटिंग कैसी लग रही है। एक बाबा गए ने कि इतने में दूसरे बाबा आ गए। बाल कटवाने के बाद ये कहते चल कुल्फी खाने चलते हैं। फिर हमने खाई कुल्फी। कुल्फी खाने के बाद दो कुल्फी इनके लिए लेकर चले गए। फिर हम यहाँ से अमरूद खाकर चल पड़े घर पर। घर पर जाकर देखा तो ट्रैक्टर का टायर ही निकाल रखा था। घर से पता चला कि ट्रैक्टर के टायर का बेरिंग टूट गया है। फिर हमने फोन करके मैकेनिक को बुलाया। फिर इन दोनों मैकेनिक ने बेरिंग डाल दिया। फिर की बेरिंग की टेस्टिंग। तो आज के लिए बम बोले, जल्दी से 2K फ्लोवर करवा दो।